तो राधे राधे मित्रों, आज मैं जा रहा हूँ गौशाला रेगिस्तान की रोड से। देखो रेगिस्तान बहुत सुनसान था यार। उधर से मैं धन्नू प्यारी के पास आके प्रसाद को लोडिंग करके अभी जा रहे हैं मंदिर की तरफ। तो यार डेली हम लोग का एक ही सेवा रहता है कि गाड़ी चलाना पड़ता है, ये करना पड़ता है। तो मेरा सुबह का सेवा रहता है डोनेशन का, शाम के टाइम पे डोनेशन प्लस गाड़ी। हाँ बस अभी गाड़ी लेके फिर चले गए गौशाला की तरफ। प्रसाद खत्म हो गया था, फिर जाके देखो इस बंदर का कारनामा। आके मेरे ऊपर चिल्ला रहा था, खाने मांग रहा था शायद, मैं इसलिए रोटी दिया इसको। और देखो ये चुपचाप खा रहा है यार, प्यार से कितना। देखो यार यार बंदर भी क्या कर रहे हैं। फिर इसको देखते हुए हम लोग गाड़ी लेके फिर चल दिए मंदिर की तरफ, क्योंकि मेरे को कॉल करके बोला हम लोग लेट हो गए, तो जल्दी जल्दी गाड़ी लेके भी आ गए मंदिर में। आज भीड़ भी लगा था बहुत ज़्यादा, तब तक हम लोग का टाइम भी हो गया था। और टाइम होने की वजह से अभी हम लोग जा रहे हैं। राधे राधे मित्र।